जुगनू हाथ तो हट का नहीं ये मोबाइल लेके जुगनू इधर ना ये एंड होता है गाड़ी लगे थी और खुद अपन रास्ता गाड़ी लगे लाइक चल रहा है लेंस देखते पागल है नीचे है ना नहीं लो बच्चा हाथ के तब कना रे मुंह चल गया लोग खेल रहा है मिनट में सबको टायर पार्टी
Berarti memang begitu ya. Utama. Oh, kita bisa. Hari ini dia berasnya lagi di. Kalau mana boy tidak malah nanti. Betul kan sana betul. Beo kata jadi cantik jadi kelar lah. Jadi rekod tahu tang na. Oh, ngaro. और जीप के फैक्ट्री को खाए हां और नॉर्मल लेट ना झूठ ना हो तो रहा है रीडिंग तो उठ गया चढ़ाओ जल्दी से क्या हो गया बैल पे गाड़ी चढ़ गया कौन सा गाड़ी इसका जो और जो है कि बढ़ा चढ़ा के लोग जो है हां उनको मां बोल बना उसको सही हेलमेट हेलमेट बोला जब अरे पानी ले लो पानी ना जब वही गाड़ी पुलिस रात के बुलाओ अब रात से जन को मकुड़ी लो हां हम रोक जाएंगे अरे वाह बड़ा में तो पानी मारी जाने फोटो ले लो तो जागो एकदम सुनो भाई जी थोड़ी ऑन है एकदम मीडियम ठीक चलिए मोदी जी
स्वागत। हिंदुस्तान आजाद होने के बाद से लेकर 70 वर्षों तक जिसकी सरकार रही के लिए लोगों को टिकट नहीं मिल पाता था, उनकी बातों को सुनने के लिए जो जगह बनाई जाती थी, खड़े 2-3 घंटों तक उनकी भाषणों को सुनते थे और बोले इन 3 लोगों को अगर हम समय का इंतजार कर रहे हैं, वो मित्रों वक्त आ गया है। ईमानदारी वो विश्वसनीयता दूसरे दल में नहीं, गलत दल के लोग गलत अफवाहें फैलाते हैं। टाइमर तो कोनो ठीक ना है। मैं जब स्टेशन के बारे में पूछता हूँ तो हमें वो सोच होता है, क्योंकि उनके दिमाग उनकी नीति में बड़ा लगा रहता है। लेकिन जितने विकास के कार्य हुए हैं अपने क्षेत्रों में, अब कोई भी जनता दूसरे दल के बहकाव में आने वाले नहीं। और मैं यकीन दिलाता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के बारे में